हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर नीलेश गाड़गे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे कफ के लिए कुछ होम्योपैथिक रेमेडीज़ के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं ब्रायोनिया और ड्रोसेरा। इसमें क्या होता है, ये पेशेंट को सूखी खांसी अगर आ रही है और अगर रात में बच्चों को बहुत ज़्यादा अगर खांसी आ रही है तो हम ये मेडिसिन देंगे। सूखी खांसी में ये दोनों मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा अगर खांसी आ रही है रात के टाइम तो सोने से पहले 30 पोटेंसी में एक डोज दे देंगे तो ये बहुत अच्छा काम करेंगे। इसके बाद देखते हैं, अगर रेटलिंग साउंड अगर आ रहा है पेशेंट को, बलगम वाली अगर खांसी आ रही है तो उसके लिए अपन देंगे एंटीमटाट, बहुत अच्छा काम करेगी, ये मेडिसिन दीजिएगा। उसके बाद अगर देखते हैं बच्चों को स्पाज्मोडिक कफ है, स्पाज्मोडिक कफ में क्या रहेगा, अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और अगर खांसते खांसते अगर उल्टी हो जाती है या फिर आँख से पानी आने लग जाता है या फिर सांस लेने में तकलीफ होती है बच्चों को, तो स्पाज्मोडिक कफ में ये कंडीशन होती है, उसके लिए अपन देंगे सीना मेडिसिन देंगे, सिम्ब्यूकस देंगे और पर्टोसिन देंगे। ये तीनों मेडिसिन दीजिए, बहुत अच्छा काम करेगी। इसके अलावा जो सिम्ब्यूकस है वो अस्थमा के लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। इसके बाद देखते हैं, अगर अपन पेशेंट को सुबह उठते के साथ अगर खांसी आ रही है और अगर सूखी खांसी आ रही है और खांसने के साथ साथ अगर उल्टी भी अगर हो रही है तो कॉकस कैक्टाई मेडिसिन दीजिएगा, बहुत अच्छा काम करेगा। इसके बाद अगर अपन देखते हैं, अगर कोल्ड एक्सपोजर के कारण अगर खांसी आ रही है और अगर ठंड का सीजन स्टार्ट हो गया है और ठंड लगने के कारण अगर खांसी आ रही है, पेशेंट का गला बैठ रहा है, तो एकोनाइट दीजिए, हेपरसेल्फ और स्पोंजिया मेडिसिन दीजिए। ये तीनों मेडिसिन बहुत अच्छी मेडिसिन है। एक्सपोजर टू कोल्ड के कारण अगर खांसी हो रही है तो ये मेडिसिन दीजिएगा, बहुत अच्छा काम करेगी। ठीक है दोस्तों, अगली वीडियो के लिए अलविदा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। अगर आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। धन्यवाद।